बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करता हूँ आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज हम बात करेंगे यूट्यूब की वीडियो के बैकग्राउंड नॉइस किस तरह रिमूव किया जाता है। अक्सर आपने अपनी वीडियो क्रिएट करते हैं, उसके बैकग्राउंड में बेहद सारा डिफरेंट कैटेगरी का बैकग्राउंड नॉइस आपकी वीडियो में ऐड हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी वीडियो अच्छी नहीं लगती। आज मैं आपको एक ऐसा सॉफ्टवेयर बताऊँगा जिसकी मदद से आप अपने बैकग्राउंड नॉइस को रिमूव कर सकते हैं। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और अली जीएस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक कर दें ताकि आपको वक्त पर नोटिफिकेशन मिलती रहे। सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के लिए आपने गूगल पर आ जाना है और सर्च करना है ऑडासिटी। ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, इसे आपने पहले लिंक ओपन कर लेना है। इसके बाद आपने सिंपल इधर क्लिक कर डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि मैं पहले ही ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। बताता हूँ किस तरह से एडिट करते हैं। इसके बाद आपने इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपने जिस भी वीडियो का नॉइस रिमूव करना है उसे इधर लाकर ड्रैग करके इधर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आप पहले से इसकी आवाज़ सुन सकते हैं कि किस तरह की आ रही है। बिस्मिल्लाह। आपने देखा कितना ज़्यादा नॉइस पहले ऐड हुआ है, कितना ज़्यादा नॉइस पहले ही इसमें ऐड खुद ब खुद ऐड हो गया है। इसको किस तरह रिमूव करते हैं, आपने सिंपल इसे सिलेक्ट कर लेना है, इफ़ेक्ट पर जाना है और नॉइस रिडक्शन पर जाना है और गेट प्रोफाइल पर जाकर इसे आल सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपने आल को सिलेक्ट कर लेना है कंट्रोल ए दबाकर और फिर इफ़ेक्ट पर जाकर नॉइस रिडक्शन पर जाना है फिर से, और इसे किसी भी सेटिंग को आपने छेड़ना है, सिर्फ ऐसे ही रहने देना, आपने ओके कर देना है। कुछ देर बाद आपका सारा नॉइस ख़त्म हो जाएगा। आप अब चेक करते हैं वॉइस, देखें नॉइस नहीं हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। इतना सब करने के बाद आपने सिंपल फाइल पर जाना है, एक्सपोर्ट पर जाना है। जो भी आपने कैटेगरी का एक्सपोर्ट करना हो इस पर एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जैसे कि MP3 में एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ मैं। इस फाइल का नाम दे देता हूँ सेव पर क्लिक कर लेना है, ओके कर देना है। ये एक्सपोर्ट हो गया। आज की वीडियो कैसी लगी हो कमेंट करके अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर देना। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक कर देना। थैंक यू फॉर वाचिंग।